Okay, fine friends, a very good evening to all of you whosoever has joined till now. So we'll start the 10th day discussion and we will continue with the series what we have started, that is in the next in the previous class we have discussed about what we have discussed about the different NABARD bankable model projects. We are continuing with the cultivation aspect, that is projects related to agriculture side. In next class, we will be discussing about the different animal husbandry related projects. So today is the last session for your what? For your bankable projects related to agriculture aspects. Okay. So we will start today's discussion. The questions will start coming in front of you. All of you can mute your speakers. Please. So this is the first question in front of you. Mega Food Park is associated with the first question in front of you. Options are coming. It as E. Okay. Tej, Anand, Prasad, Jatin, Shubham, Rohini. All are saying. All of the above. So it is a basic question related to Mega Food Park. We know that all the things are related in a Mega Food Park because, as the name only suggests, it is a mega project. Because whatever processing unit will be opened there, it have access to all the facilities, either it may be primary, central, collection centers, or it may be the cold chain. So the answer will be right. It is all right. Simple question. The next question is related to this only. A static question, you can relate it from that. When did it started this mega food park scheme? Sandeep 208. Okay, Saurav, Manish is saying 12, Amit 10. See, because mega food park is pretty much in news and in your syllabus you have food processing units, so the static question related to mega food park can be important. So at least you must remember the year of its launch, okay, or start. The year of start for mega food park scheme is your 2008, as said by most of the students. Whosoever has your answer it as 10 or 12, please remember it that it is in the year 2008 only. 8 is the right answer. Now one more statistics what I have got in the newspaper. In almost all the newspaper they have mentioned about it, so you must remember it is also related to your food processing only. Annual post harvest loss as per Niti Aayog is okay. Amit Prasad, they are saying B, 60,000 crores. iPhone is saying E, 90,000 crores. Pratiksha E. Rahul is saying D, 80. Hema is saying D. Himanshu is also saying E. So as per Niti Aayog, the loss is your, that is option number E, 90,000 crores. Okay. E is the right answer. Right. Hema, E is the right answer. It's not the Ronak. It's not the, it's 90,000 crore. Since this data was repeated in many of the newspapers, so I have taken this data plus it is related to your food processing, and food processing is always an important topic. So the answer for this is, as most of the student has says, 90,000 crores. The question number 4, Indian Institute of Food Processing Technology is located in Radha, Tamil Nadu. Shubham is saying Punjab, Sherlock. Okay, A, B. A confusion is there, A, B. iPhone is saying Punjab, Shivangi is saying E, Toshika is saying B, Haryana, Ludhiana, Tamil Nadu, Pratiksha is saying Tamil Nadu. Yes, see, the reason behind giving this question is that only, I knew that most of the answer will come it as Punjab or Haryana, because you will confuse the given institute with the Central Institute of Post Harvesting Engineering and Technology.
ठीक है, सीपेट या फिर निफ्टेम, इन दोनों से आप कंफ्यूज करोगे। तो निफ्टेम हरियाणा में है, सीपेट लुधियाना में है, बट दिस इज अनदर थिंग, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ फूड प्रोसेसिंग टेक्नोलॉजी। ठीक है, तो ये जो है ये कहाँ है आपका, राधा स्टेड इट राइट, तमिलनाडु तंजावुर में है ये। ठीक है, तंजावुर सही है, इट इज इन तमिलनाडु। ठीक है, सीपेट और निफ्टेम से कंफ्यूज नहीं होना है, डोंट कंफ्यूज विद सीपेट एंड निफ्टेम। दिस इज इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ फूड प्रोसेसिंग टेक्नोलॉजी, IIFPT, ए वेरी इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूट, ओके, रिलेटेड टू फूड प्रोसेसिंग। निफ्टेम इज इन सोनीपत, निफ्टेम इज इन सोनीपत, ओके, दिस इज IIFPT, IIFPT इज इन तमिलनाडु, याद रखिएगा, कंफ्यूज नहीं होना है, तीनों का क्लियर रखिएगा, निफ्टेम हरियाणा, सीपेट लुधियाना, एंड दिस इज योर IIFPT, दैट इज इन तमिलनाडु। Which of the following citrus type has maximum distribution in India? Which of the following citrus type has maximum distribution in India? A. Anand is saying A. Pulkit is saying mandarin. Okay. Lime and lemon, mandarin. Lime. iPhone is saying A. Mandarin. Okay. Rahul is also saying B. Lime. Mandarin. So a mixed response, but most of the people are saying it as mandarin. So the right answer is also mandarin. Okay, the maximum distribution in India is on mandarin only. It is not lime or lemon. But if the question is reversed, they ask you in the context of the whole world or global distribution, then answer kya hoga? What will be the answer in context of global distribution? If the question is not in India, it is asked in the global distribution. Yes, globally अगर हम देखें तो sweet orange का distribution सबसे ज्यादा है, बट इंडिया के context में देखें, as per the हमारे NABARD bankable model project में जो statistics दिया गया है, the answer is your mandarin. तो mandarin का coverage सबसे ज्यादा है, right? हाँ, 71% global basis पे, और इंडिया के basis पे 44 or something है, you can check it out. ठीक है, तो यहाँ पे answer हो जाएगा आपका mandarin. mandarin का distribution सबसे ज्यादा है. These all are what? ये सारे citrus है, citrus family से belong करते हैं, ठीक है? तो citrus के अंदर ही आते हैं, mandarin, lime, lemon, sweet orange, और भी बहुत कुछ होते हैं, ठीक है? तो ये सारे किसके अंदर आते हैं? ये citrus के अंदर ही आते हैं, ठीक है? Distribution, distribution is production area, area बोल सकते हो, कहाँ पे, मतलब कि सबसे ज्यादा area कौन सा crop cover करता है citrus variety से related, ठीक है? Area का coverage की बात हो रही है, distribution से आप area coverage को ले। Pineapple is a variety of the name can be confusing. The name can be confusing. Pineapple is a variety of sweet orange. Deepa is saying sweet orange. Navni is sweet orange. Okay. This question I have given in some of the test also. ARD test also. This question I have given initially. iPhone is saying E. None. Vinit is saying D. Ronak is saying D. Okay, sweet orange. Yes, the name is pineapple, but it is a variety of what? It is a variety of your sweet orange only. So you must remember some of the important varieties related to mandarin and sweet orange and lime and lemon. So zyada yaad nahi rakhna hai, kuch kuch important varieties hai, bas unhi ko aap yaad rakhiye, zyada yaad nahi rakhna hai. Theek hai, ye kuch varieties hai jo ki diye hue hain aapke model project mein. मैंने यहाँ पे शॉर्टलिस्ट कर दिया, देखिए स्वीट ऑरेंज में ये पाइनएप्पल आ रहा है आपका, दी पाइनएप्पल पार्ट इज कमिंग इन स्वीट ऑरेंज, ठीक है, जाफा, वैलेंसिया, दिस आर ऑल स्वीट ऑरेंज वैरायटीज, ज्यादा डीप में नहीं रखना, एक बार देख लोगे, वंस यू विल सी द चार्ट यू विल बी एबल टू रिकॉल इफ इट इज आस्क्ड इन द एग्जामिनेशन, राइट। मैंड्रिन, नागपुर मैंड्रिन नेम से ही सॉर्ट आउट किया जा सकता है। यहाँ पे जो है यूरेका एक एग्जाम्पल, यस, लेमन का जो यूरेका एग्जाम्पल है दैट इज इम्पोर्टेंट, यूरेका इज रिलेटेड टू योर लेमन, ओके। एंड यहाँ पे ऊपर वाले कुछ इंपॉर्टेंट है वो तो अभी अपने डिस्कस कर लिया कि पाइनएप्पल जो स्वीट ऑरेंज से रिलेटेड होगा, कंफ्यूज नहीं हो गया, ठीक है, इंपॉर्टेंट वैरायटीज है, जस्ट गो थ्रू दीज वैरायटीज वंस, एक ब्लीक आइडिया भी रहेगा एग्जामिनेशन के समय, तो यू कैन मार्क द राइट आंसर। नॉर्मल स्पेसिंग फॉर मैंडरिन कल्टिवेशन इज, नॉर्मल स्पेसिंग फॉर मैंडरिन कल्टिवेशन इज,
C. The answer is coming C. Sherlock, Sandeep, Hema, Toshika, Tej. Okay, Ronak is also saying 6x6. Yes. Yes, the answer is 6x6 only. The normal spacing for mandarin cultivation is 6x6. और भी कुछ इंपॉर्टेंट जो स्पेसिंग है वो भी आप देख लीजिए. यहाँ पे मैंड्रीन के लिए 6x6 है, राइट. स्वीट ऑरेंज के लिए 5x5 है, ठीक है. लाइम एंड लेमन के लिए भी 6x6 है या 5x5 है. तो ऑल 5 और 6 के रेंज में, ऑल 5 और 6 के रेंज में. सो जस्ट ट्राई टू रिमेम्बर टू फिगर्स, दैट इज 5 और 6, बट इन केस ऑफ मैंड्रीन इट इज ऑनली 6x6, ठीक है. तो इस तरह से आप याद रखिए, वेरी इजी टू रिमेम्बर, बस एक आइडिया रखिए सो देख के, ठीक है. So that you can recall in the examination. और एक चीज यहाँ पे, स्वीट ऑरेंज को सिट्रस साइनेंसिस बोलते हैं. सिट्रस साइनेंसिस इज योर स्वीट ऑरेंज, ठीक है. सिट्रस साइनेंसिस इज योर स्वीट ऑरेंज. अंबे बहा मैंड्रीन्स आर हार्वेस्टेड इन द मंथ ऑफ. अंबे बहा मैंड्रीन्स आर हार्वेस्टेड इन द मंथ ऑफ. आनंद इज सेइंग अप्रैल. Prasad is saying April. Navneer is saying C, July. Deepa is saying April. Amit, Saurav, all are coming with April only. Sherlock is saying July. See, what do you mean by this term Ambe? Ambe means is related to mango. Okay. When you will study pomegranate, जब pomegranate के बारे में पढ़िएगा तो ये दो terms आपके सामने आएंगे, अंबे बहार एंड मृग बहार, ठीक है. अंबे बहार is related to your mango flowering, ठीक है. जब mango flowering कब होता है? Mango flowering is generally in the month of January. Mango flowering is generally in the month of January. तो flowering जो है वो January month में हो जा रहा है, but flowering होने के बाद it takes around 1 year के आसपास का time लगता है. 1 year के आसपास का टाइम लगता है सिट्रस को मैच्योर होने में. तो सिट्रस का जो हार्वेस्टिंग होगा इट विल गो टू द ईयर एंड. जनवरी में फ्लावरिंग हो रहा है, अंबे बहार में जनवरी में फ्लावरिंग हो रहा है, तो अक्टूबर नवंबर दिसंबर के आसपास इसकी हार्वेस्टिंग होगी. तो द राइट आंसर फॉर दिस केस विल बी डी, दैट इज दिसंबर. तो वेरी इजी टू रिमेंबर, अंबे बहार रिलेटेड टू मैंगो फ्लावरिंग. सबको पता है, ऑल ऑफ यू नो दैट मैंगो फ्लावर्स इन द मंथ ऑफ दिसंबर जनवरी, ठीक है. वहां से आप 1 year के आसपास का टाइम लगा लेंगे तो यू विल गेट द हार्वेस्टिंग टाइम. तो हार्वेस्टिंग टाइम विल बी अराउंड दिसंबर, अक्टूबर, नवंबर, इस टाइप से होगा. तो यहाँ पे आप देख लीजिए, ठीक है. जैसा कि हम करते हैं अंबे बहार और मृग बहार, सेम एज पोमोग्रेनेट. अंबे बहार में मैंगो फ्लावरिंग हो गया आपका, ठीक है, मंथ ऑफ जनवरी. फिर वहां से ये देखिए हार्वेस्ट हो रहा है कब? अक्टूबर दिसंबर, जैसा कि मैंने बोला 1 year के आसपास का टाइम है. क्यों? क्योंकि देखिए सबका जो रेंज है, द रेंज ऑफ राइपनिंग ऑफ डिफरेंट वैरायटीज आर डिफरेंट. तो देखिए स्वीट ऑरेंज इज अराउंड 240 टू 280 डेज, 150 टू 160 डेज फॉर योर लाइम एंड लेमन. तो इसके हिसाब से आप याद रखिए, फ्लावरिंग हो गया फिर जनवरी के आसपास, एंड हार्वेस्टिंग यू विल डू इन द मंथ ऑफ अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर. This is an important question. The optimum temperature for storing lime and lemon at 90% relative humidity is. Optimum temperature for storing lime and lemon at 90% relative humidity is. B, D. Sandeep is saying 8, 9. Anand, 9, 10. Okay. Ronak, B, 7, 8. Okay. Ronak Galaxy saying D. देखिए इसको आप याद कैसे रखोगे, याद कैसे रखोगे आप इसको. पहला चीज तो आपके सामने है, what the first thing is 90% सही, तो 9 सही जो आपका temperature भी start होगा, ठीक है. When the RH is 90% तो temperature भी आपका जो है storage के लिए 9 से start होगा, that is ये वाला answer होगा. यहां से भी आप याद रखो, अगर वहां पे ये परसेंटेज नहीं दिया जाता है तो लेमन स्टार्ट्स एंड्स इन द वर्ड एन, एन फॉर 9, सो द आंसर विल बी 9 to 10. सो द आंसर विल बी 9 to 10 इन केस ऑफ लाइम एंड लेमन. यस आनंद, यू आर टेलिंग इट राइट. आई विल शो यू दैट पिक्टोरियल प्रेजेंटेशन आल्सो. फॉर मैंडरिन इट्स 5 to 7, फॉर स्वीट ऑरेंज इट्स 7 to 8,
फॉर लाइन एंड लेमन इट्स 9 to 10। तो देखिए कंटिन्यूटी में है, 5 से 7, 7 से 8 एंड 9 से 10, वेरी इजी टू रिमेम्बर। ठीक है, 5 to 7, 7 to 8 एंड 9 to 10, मैंडरिन, स्वीट ऑरेंज एंड लाइम एंड लेमन। ठीक है, तो इस तरह से रिलेट करने की कोशिश कीजिए और याद रखने की कोशिश कीजिए। इकोनॉमिक लाइफ इन केस ऑफ सिट्रस प्लांटेड, अर्लियर केसेस वी हैव सीन इट फॉर व्हाट, वी हैव सीन इट फॉर कोकोनट, वी हैव सीन इट फॉर मैंगो, एंड नाउ द क्वेश्चन इज फॉर सिट्रस प्लांट। इकोनॉमिक लाइफ स्पैन ऑफ अ सिट्रस प्लांट इज, Anand is saying D, Deepa is saying 15 to 20, iPhone is saying D, Vikas is saying 15, Prasad is saying C. Okay, a mixed response between C and D, that is 15 to 20 and 20 to 25. So the right answer for this will be your, that is option number D, 20 to 25 as per the NABARD project given in the, okay. Uske hisab se kya hoga? Aapka 20 se 25 saal ka hoga, theek hai, lifespan kiska citrus plant ka. Mango ke case mein kitna tha? Anybody will comment if he or she can remember. Mango ke case mein kitna tha? 40. Yes, Shubham, very good. Yes, mango ke case mein 40 tha and coconut ke case mein kitna tha? 60, right. So, teeno aapko yaad ho gaya. Citrus bhi pata chal gaya, 20 se 25. Mango is your 40 and coconut is your 60. Yes, very good. Question number 11. Optimum temperature for storing onion at 65 to 70 RHS. Optimum temperature for storing onion, very important question, because onion is too much in news nowadays also due to price rise and all. So onion ke storage ke se related bahut se aapko articles bhi milenge newspaper mein. To onion ko kitne temperature optimum hota hai storage karne ke liye? Prasad is saying D, Amit is saying B, Deepa is saying A, 10 to 15, Shivangi is saying D, ओके, संदीप इज सेइंग बी। सी देखिए यहाँ पे थोड़ा सा कॉमन सेंस यू कैन अप्लाई है, राइट? अनियन किसके घर में नहीं है? एवरीबॉडीज होम यू हैव अनियन, राइट? तो अनियन को रखने के लिए यू डोंट रिक्वायर अ वेरी लो टेम्परेचर। द फर्स्ट थ्री ऑप्शन ए टू सी आर नॉट रिक्वायर्ड फॉर इन केस ऑफ अनियन, यू डू नॉट रिक्वायर सच लो टेम्परेचर। ठीक है, यू रन ए सी इन द होम ऑल्सो लाइक 18-20 में आप ए सी भी नहीं चलाते हो, तो अनियन को तो उस टेम्परेचर में रखने की जरूरत ही नहीं है, राइट? तो आंसर डी होगा या फिर ई होगा। ठीक है, डी भी नॉट रिक्वायर्ड, 20 से 25 अनियन को रखने की जरूरत ही नहीं है, 25 से 30 इज ऑप्टिमल विद द 70% रिलेटिव ह्यूमिडिटी। ठीक है, इस तरह से आप ऑप्शन को सॉर्ट आउट कर सकते हैं। बहुत सा टाइम होता है कि क्वेश्चंस इस तरह से आते हैं कि आप थोड़ा सा कॉमन सेंस अप्लाई करके आंसर पे, ठीक है, कंप्यूट कर सकते हैं कि व्हाट विल बी द राइट आंसर। तो थोड़ा सा सोचिए, ऑप्शन को देखिए, एलिमिनेट करने की भी कोशिश कीजिए, दैट विल गिव यू दी ओके राइट आंसर। बहुत सी चीजें हम पॉसिबल नहीं कि ईच एंड एवरीथिंग वी विल स्टडी, बट वी कैन अप्लाई आवर कॉमन सेंस आल्सो टू रीच एट द राइट आंसर। दिस इज आल्सो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आंसर आई टोल्ड 25 to 30, दैट इज ऑप्शन नंबर ई, फर्स्ट थ्री आर ओके एलिमिनेटेड, डी एंड ई में से बचता है, तो ई इज द राइट आंसर 25 to 30 डिग्री। Loss in weight of onion for first 3 months. Loss in weight of onion for first 3 months is an important question. B, C. Pranav is saying C. Arpit is saying A. Arpit is saying A. Okay, it's a very important question. It's a very important question. Okay, Shivangi is saying B, 12.5. Himanshu C, Pulkit is saying B, Vinit is saying B. See, देखिए इस तरह के जो questions है ना, बहुत सारे ऐसे ऐसे questions है, तो maybe it might be coming in your mind that how we can remember all these things. So the thing is that कि हम देखिए प्रैक्टिस ही कर सकते हैं, वी कैन डू प्रैक्टिस ओनली, एंड द व्हाट एग्जामिनर विल आस्क द क्वेश्चन इट इज इन हिज और हर हैंड। ठीक है, तो हम जितना ज्यादा प्रैक्टिस करें, जितनी ज्यादा चीजों को समझें, इससे क्या होगा कि हमारे दिमाग में एक आइडिया भी डेवलप होगा, सो दैट वी कैन मार्क द राइट आंसर इन द अपकमिंग एग्जामिनेशन।
तो जितनी भी प्रोबेबल चीजें हैं वी आर ट्राइंग टू डिस्कस दोस, ठीक है। तो इसी कंटेक्स्ट में इन सारे क्वेश्चंस को, ठीक है, इन सारे क्वेश्चंस को मैं डिस्कस कर रहा हूँ ताकि आप ज्यादा से ज्यादा पढ़ें, और अगर कोई दो तीन क्वेश्चंस पे इनमें से आ जाते हैं सो इट विल बी मेक और ब्रेक सिचुएशन। जिसने पढ़ा होगा दो तीन क्वेश्चन यहाँ से आ जाते हैं तो दैट विल मेक यू, बिकॉज मैंने बताया कि 0.25 मार्क्स से भी सिलेक्शन होता है और नहीं होता है। तो एक क्वेश्चन भी अगर एडवांटेज आपको मिलता है तो दैट इज अ वेरी बिग थिंग फॉर एग्जामिनेशन लाइक नबार्ड, ठीक है। 0.25 से भी आप इन और आउट हो सकते हो। तो ये दिमाग में रखते हुए पढ़िए कि कुछ भी आ सकता है, मुझे सब पढ़ना है, ठीक है। अपने आप को मोटिवेटेड रखिए, ऐसा नहीं कि एक क्वेश्चन देख लिया स्किप करके फिर पांचवे छठे पे चला गया, ऐसा नहीं है। आपको ईच एंड एवरी क्वेश्चन प्रिपेयर करना है। आपको और कहां मिलेंगे, नहीं मिलेंगे आपको इस तरह से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो ट्राई टू कवर ईच एंड एवरी क्वेश्चन। दो तीन बार देख लोगे तो आई थिंक इट इज मोर देन एनफ, यू कैन रिमेम्बर। विकास इज सेइंग ए एंड बी एलिमिनेशन बेसिस, या द राइट आंसर इज योर 12.5%। याद रखिएगा अनियन के केस में जो वेट लॉस होता है 3 मंथ्स में भी 12.5% होता है, एंड नेक्स्ट 3 to 6 मंथ्स में भी ये लॉस जो है 12.5% ही होता है। जनरली अनियन को 6 मंथ्स तक स्टोरेज किया जाता है, ठीक है, स्टोर करते हैं। 3 मंथ से 6 मंथ का टाइम पीरियड होता है इसे स्टोर करने का, उसके बाद सेल कर दिया जाता है मार्केट में। तो पहले 3 मंथ्स में भी 12.5% लॉस होता है, नेक्स्ट 3 मंथ्स में भी लॉस इज योर 12.5% ऑनली। तो फर्स्ट 3 मंथ्स में पूछे या फिर 3 to 6 मंथ्स में पूछे, आंसर विल बी व्हाट, आंसर विल बी योर 12.5%। कैश्यू नट इज अ नेटिव ऑफ, कैश्यू नट इज अ नेटिव ऑफ क्वेश्चन ये पूछा गया आपके, मैंने ये ARD क्वेश्चन में पूछ रखा पहले टेस्ट में। शुभम इंडिया, ये क्वेश्चन मैंने पहले टेस्ट में पूछ रखा है, इनिशियल डेज में जब टेस्ट कंडक्ट होते थे टेलीग्राम ग्रुप में, दैट टाइम आल्सो आई वाज। और ये स्टार्टिंग लाइन ही है जब प्रोजेक्ट पढ़ोगे आप। ब्राजील ब्राजील एवरीबॉडी सेइंग ब्राजील एंड समबडी आर सेइंग ए चाइना ब्राजील, ओके ब्राजील इज द राइट आंसर। ब्राजील कहीं नेटिव है, बी फॉर ब्राजील, सी फॉर कैश्यू, बी एंड सी रिलेट कीजिए, इंडिया से कंफ्यूज नहीं होना है, इंडिया का राइट आंसर नहीं है, ब्राजील इज द राइट आंसर। वेरी गुड सौरव, शुभम, आनंद, अमित, वेरी गुड। लीडिंग कैश्यू प्रोड्यूसिंग कंट्री इज, लीडिंग कैश्यू प्रोड्यूसिंग कंट्री इज, डी सी ब्राजील, वियतनाम, डी मैक्सिमम ऑफ यूर चाइना, चाइना वियतनाम, अमित इज सेइंग ओके इंडिया, समबडी सेड इंडिया आल्सो, दीपा सिंह इंडिया, धीरेन्द्र सिंह वियतनाम। सी द राइट आंसर फॉर दिस इज, द राइट आंसर फॉर दिस इज इंडिया इज थर्ड। धीरेन्द्र आई थिंक इंडिया शिफ्टेड टू सेकंड प्लेस, आई थिंक इंडिया शिफ्टेड टू सेकंड प्लेस राइट नाउ। सो द लीडिंग कैश्यू प्रोड्यूसिंग कंट्री इज योर वियतनाम, द लीडिंग कैश्यू प्रोड्यूसिंग कंट्री इज योर वियतनाम, ठीक है। याद रखिएगा इंडिया का पोजिशन को लेकर थोड़ा सा कॉन्ट्रोवर्सी है, सेकेंड या थर्ड, so that's why I have not put that question. So if you get some reliable source you can comment in the comment box in YouTube when I upload this. Nigeria I think Dhirendra ye old data ho gaya, Nigeria old data ho gaya, Nigeria chala gaya ab nahi hai. First mein Vietnam hai, second mein kuch India hai shayad, second mein hi India hai, third mein aur koi country hai, Nigeria is not now. So you can update, yeah, Dhirendra, you can update in the comment box in the YouTube when I upload this, so that all of can get the information. Next question, high density planting for cashew plantation is, high density planting for cashew plantation is, four by four, Vikas 3x3, शशांक। देखिए कैश्यू में जो फोर वर्ड्स है ना, दैट फोर वर्ड्स इज ओनली इंपॉर्टेंट, कैश्यू में जो फोर वर्ड्स है दोस फोर वर्ड्स आर ओनली इंपॉर्टेंट, CSH कैश, ठीक है, कैश के बिना कुछ नहीं होता, चार है तो आप याद रखिएगा 4x4 CSH, ताकि कंफ्यूज ना हो आप एग्जामिनेशन में। नाउ इट्स वेरी इजी टू रिकॉल बट व्हेन वी विल गो इनटू द एग्जामिनेशन हॉल इट बिकम्स वेरी डिफिकल्ट फॉर रिकॉल, ओके, इस तरह के स्टैटिस्टिक्स। तो कुछ कुछ रिलेट करके याद रखने की कोशिश कीजिए, तो कैश आप याद रखिएगा 4x4 इज द राइट आंसर। ट्रेनिंग एंड प्रूनिंग ऑफ कैश्यू इज डन इन, ट्रेनिंग एंड प्रूनिंग ऑफ कैश्यू इज डन इन
Shubham is saying D. Shiva is saying B. Amit A. Okay, Amit is saying E. Shiva is saying okay. August, September. Yes, Shivangi is saying C. May, June. Rahul B. Okay, the right answer for this is, as per the project, the right answer for this is August to September. As per the project, the right answer is August to September. So training and pruning of cashew is done in the month of August to September. Because ये months related question award का favorite है, पूछे जाते हैं months related question. Planting season किस month में किया जाता है, pruning किस month में किया जाता है. You will find this type of question in every year in award. So you do try to remember this type of months. Deblossoming in cashew is done till how many year? Deblossoming का मतलब होता है कि अब जब आप initially plant करते हो ना, तो plant करने के बाद first कुछ सालों तक आप क्या करते हो, उसके flowers को pluck कर लेते हो, so that the you allow the plant to adapt, okay? ताकि plant अच्छे से develop करे. तो ये कितने साल तक हम practice करते हैं deblossoming in cashew? कितने साल तक? Ronak is saying B. Shubham is saying C. Deepa is saying C, Anand is saying C. Okay. Sandeep is saying C, Shashank is saying C, Prasad is saying B. So very good, Ronak and Prasad. The right answer for this is 2 years only. 2 years तक हम pluck कर लेते हैं उनके flowers को. Third year से हम allow करते हैं. Cashew के fruits को आने देते हैं. ठीक है, pluck नहीं करते हैं. तो राइट आंसर इज डी ब्लॉसमिंग इज योर प्रैक्टिस टिल 2 ईयर. पहले 2 साल तक हम प्रैक्टिस करते हैं. शेलिंग परसेंटेज ऑफ कैश्यू, दिस क्वेश्चन आई आस्क्ड मेनी टाइम्स इन द टेस्ट, एज आई थिंक इट इज इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. बी धीरेन्द्र सिंह सी, शुभम सी, आनंद, तेज, ऑल आर कमिंग विद द आंसर सी, संदीप, अमित, सौरभ, तोशिका, रौनक. यस, I think all of you can recall and all of you are able to remember this. The shelling percentage in cashew is 20 to 25%. That is C. 20 to 25%. 1/4 आप याद रख सकते हैं. 1/4. 25% is 1/4. So maximum range वही है. 20 to 25% will be the right answer. Shelling percentage of cashew. Next is your highest lime lemon producing state is. इंडिया में सबसे ज्यादा लाइम एंड लेमन किस स्टेट में होता है सबसे ज्यादा? शुभम आंध्र प्रदेश, शर्लॉक बी, रौनक बी, राहुल इज सेइंग बी, संदीप इज सेइंग ए, विनीत इज सेइंग बी. ओके, ए मिक्स्ड रिस्पांस फ्रॉम ऑल ऑफ यू बिटवीन ए एंड बी. गैलेक्सी इज सेइंग बी, रोहिणी बी, प्रतीक्षा इज सेइंग ए. ओके, धीरेन्द्र आंध्रा. ओके ओके, तो जो लेटेस्ट डेटा अवेलेबल है दैट इज इन द पेडा वेबसाइट, यू विल सी दी. ठीक है, उसके हिसाब से जो मैक्सिमम प्रोड्यूसिंग स्टेट है एज पर दैट इज गुजरात. उसमें गुजरात का दिया गया सबसे ज्यादा. ठीक है, तो यू कैन रिमेम्बर एज पर द अपेडा वेबसाइट इट्स गुजरात ऑनली. ठीक है, तो गुजरात इसका राइट आंसर है. आंध्रा सेकंड में, सेकंड पोजिशन इज ऑक्यूपाइड बाई आंध्र प्रदेश. The first position is occupied by your Gujarat only. ठीक है, अब last question of the day is, which of the following is not a demerit of MSP, that is minimum support price? Which of the following is not a demerit of MSP, that is minimum support price? Nanda is saying voice got struck. Is it so? Voice is getting struck. All. Shivangi is saying A, inventory cost. Yep. Okay. थोड़ा सा एक conceptual question है. This is related to MSP. This is a somewhat conceptual question.
ठीक है, सो वी विल ट्राई टू डिस्कस वन बाय वन ऑल द थिंग्स, ए मिक्स्ड रिस्पांस फ्रॉम ऑल ऑफ यू. सी, देखिए मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो है इसमें से पूछा जा रहा है डिमेरिट कौन सा नहीं है, ठीक है, तो व्हिच इज नॉट अ डिमेरिट. तो इन्वेंटरी कॉस्ट जो है ये डिमेरिट है एमएसपी का, बिकॉज आपको पता होगा कि एफसीआई को कितना ज्यादा स्टोर करके स्टॉक करके प्रोक्योर्ड ग्रेन्स को रखना पड़ता है, राइट. सो इट इज अ डिमेरिट. नेक्स्ट इज योर इकोलॉजिकल इम्बैलेंस. यस, एमएसपी इज अ कॉज ऑफ इकोलॉजिकल इम्बैलेंस. Can anybody tell me how it causes ecological imbalance? Can anybody? Crop diversification. Yes, you are going right, because thoda sa aur isko link karne ki koshish kijiye. Only one crop promotion. Yes, Prasad, you are going right. Paddy, wheat. Yes. तो देखिए यही कारण है कि हम पैडी एंड वीट को, दो द एमएसपी इज अनाउंस्ड फॉर योर अराउंड 24 क्रॉप्स, बट वी आर प्रमोटिंग पैडी एंड वीट ऑनली. तो फार्मर के मन में क्या है कि सिर्फ पैडी का कल्टीवेशन वो करना चाहेंगे या वीट का कल्टीवेशन करना चाहेंगे, जिससे क्या होता है क्रॉप रोटेशन वो नहीं करते हैं. ठीक है, क्रॉप रोटेशन नहीं करते हैं तो क्या होता है, इसकी वजह से आप या तो पैडी लगाते हो या तो वीट लगाते हो, तो एक तरह के क्रॉप अगर आप लगाते चले जाओगे सीजन वाइज, तो उससे क्या होगा, आपके सॉइल के हेल्थ को डिस्टर्ब करता है. प्लस वन मोर थिंग, ये एमएसपी से रिलेटेड एफआरपी है, क्योंकि शुगर केन में भी मिलता है, तो उससे क्या होता है कि वाटर के भी यूज को हम बहुत ज्यादा करते हैं, ठीक है, वहां के वाटर टेबल को भी हम खराब करते हैं ड्यू टू यूज ऑफ शुगर केन. तो पैडी, वीट एंड शुगर केन के मैक्सिमम यूज के चलते, ठीक है, क्या हो रहा है कि इकोलॉजिकल इम्बैलेंस को प्रमोट करता है ये एमएसपी. रीजनल इम्बैलेंस, यस, रीजनल इम्बैलेंस के बारे में कोई बता पाएगा? रीजनल इम्बैलेंस के बारे में कोई बता पाएगा, हाउ इट इज कॉलिंग कॉजिंग रीजनल इम्बैलेंस? सी, देखिए रीजनल इम्बैलेंस इसलिए है क्योंकि अगर आप नॉर्दर्न स्टेट्स में जाओ, नॉर्दर्न स्टेट्स ऑफ इंडिया में जाओ, लाइक पंजाब, हरियाणा, ठीक है, यहाँ पे प्रोक्योरमेंट जो है बहुत अच्छा है, यहाँ पे प्रोक्योरमेंट सिस्टम जो है पूरा ओवरऑल मशीनरी जो एफसीआई का है यहाँ पे बहुत ही अच्छा है, ओवरऑल मशीनरी ऑफ एफसीआई इज वेरी गुड. बट यू इफ यू गो टू द नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट ऑफ इंडिया, ठीक है, या फिर ईस्टर्न पार्ट ऑफ इंडिया, द मशीनरी इज नॉट सो गुड, द मशीनरी इज नॉट सो एफिशियंट. तो इससे क्या होता है, इसी के चलते आपके क्या हो जाता है कि जो प्रोक्योरमेंट प्रोसेस जो है नॉर्दर्न या ईस्टर्न इंडिया में बराबर नहीं है, वहां के फार्मर्स को बेनिफिट होता है बट इधर के फार्मर्स को बेनिफिट नहीं होता है. तो इधर के फार्मर्स को बेनिफिट ना होने की वजह से उनके डेवलपमेंट नहीं हो पाते जिस हिसाब से वहां के फार्मर्स को होते हैं, क्योंकि उन्हें एश्योर्ड प्राइस मिलता है. तो दिस इज ऑल्सो डिमेरिट. मार्केट डिस्टॉर्शन, यस, मार्केट डिस्टॉर्शन तो ये करता ही है. क्यों करता है? बिकॉज ऑफ दैट आई हैव एक्सप्लेन्ड अर्लियर दैट योर इकोलॉजिकल इम्बैलेंस पार्ट ऑनली, क्योंकि हम दो ही क्रॉप को प्रमोट कर रहे हैं तो दूसरे क्रॉप्स को हम प्रमोट नहीं करते, तो मार्केट को डिस्टॉर्ट करता है. तो यहाँ पे सारे जो दिए गए हैं, ठीक है, ये कहीं ना कहीं आपके क्या है, डिमेरिट्स है आपके एमएसपी से रिलेटेड. तो राइट आंसर यहाँ पे ऑल हो जाएगा. तो ये थे आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दोस्तों, ठीक है, 20. तो मिलते हैं कल फिर अगेन विथ सम इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस. कल का लास्ट होगा हमारा, आई थिंक टाइम इज गेटिंग ओवर. कुछ डाउट हो तो प्लीज डू मैसेज मी, राइट, टाइम इज गेटिंग ओवर, सो प्लीज डू मैसेज मी. शुभम, प्लीज डू मैसेज मी, आई विल रिप्लाई टू यू देयर. यू कैन पर्सनली टेक्स्ट मी, राइट. Okay, fine. Thank you. Good night.